रात के ठीक 2 बजे हरियाणा के उस सुनसान फार्म हाउस में अचानक अचानक एक खिड़की कि अपने आप खुल जाती है। बाहर बिल्कुल सन्नाटा था, ना हवा, ना कोई आवाज, फिर भी पर्दे ते अपने आप हिल रहे थे। लोग कहते ते हैं वो फार्म हाउस आज भी जिंदा है क्योंकि वहां जो हुआ था वो कभी खत्म। ही नहीं हुआ। वहां एक अमीर मालिक एक रहता था, सीधा साधा, शांत, लेकिन से क्या पता था था कि कि सबसे करीब करीब के 2 लोग भी उसकी उसकी मौत का प्लान बना रहे थे। थे। एक रात उन्होंने उसे धोखे से जहर दे दिया और उसी फार्म हाउस में चुपचाप आप दफना दिया। सब कुछ खत्म हो चुका, था या शायद नहीं। नहीं। उस रात के बाद फार्म हाउस बदल गया। रात रात होते ही अजीब आवाज से आने लगी, कभी किसी के चलने की, कभी किसी के फुसफुस, आने की, लेकिन वहां कोई नहीं होता। था। एक दिन उन दोनों ने कुछ ऐसा देखा जो उनकी जिंदगी बदल गई। गया। आधी रात को उन्हें लगा जैसे से कोई उन्हें घूर रहा है। उन्होंने पीछे मुड़ कर देखा तो खिड़की के पास कोई खड़ा था, वही आदमी जिसे उन्होंने मार दिया। था। उसकी उसकी आंखें सीधे उनकी तरफ देख रही थीं और चेहरे पर एक डरावनी मुस्कान थी। अगली सुबह बाहर उनमें से एक पागल हो चुका था और दूसरा कभी मिला ही नहीं। आज भी उस फार्म हाउस के पास से गुजरने वाले लोग कहते हैं रात रात के 2 बजे वहां से किसी की धीमी आवाज आती है। मैं अभी भी यही हूँ। अब सोचो, तो ये सिर्फ डर है या सच में कोई इंसाफ लेने लौटा है।